हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम देखेंगे टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन के बारे में। ये हमारा टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन का ये सिलेंडर है। सिलेंडर के अंदर पिस्टन होता है जो सिलेंडर के अंदर रेसिप्रोकेट करता है। पिस्टन कनेक्टिंग रॉड के साथ कनेक्टेड है और उसको कनेक्ट करने के लिए हमने पिस्टन पिन का प्रयोग किया है। कनेक्टिंग रॉड क्रैंक के साथ कनेक्टेड है और ये क्रैंक को कनेक्ट करने के लिए हमने क्रैंक पिन का यूज़ किया है। तो जब पिस्टन रेसिप्रोकेट होगा सिलेंडर के अंदर तो आपका क्रैंक रोटेट होगा। ठीक है, अभी ये प्रोसेसेस क्या होती है उसको हम जानते हैं, लेकिन पहले शुरुआत करने के पहले हम उसका कंस्ट्रक्शन देखते हैं। टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन में टोटल 3 पोर्ट्स होते हैं। पहला होता है इनलेट पोर्ट, इसको हम बोलते हैं इनलेट पोर्ट। सेकेंड होता है ट्रांसफ़र पोर्ट, इसे हम कहेंगे ट्रांसफ़र पोर्ट। थर्ड होगा एग्जॉस्ट पोर्ट, इसको हम कहेंगे एग्जॉस्ट पोर्ट। ये तीनों पोर्ट ओपन और क्लोज पिस्टन के मूवमेंट के वजह से होते हैं। ठीक है, तो जैसे ये पिस्टन यहाँ पे है तो आपका एग्जॉस्ट पोर्ट और ट्रांसफ़र पोर्ट ओपन है लेकिन इनलेट पोर्ट क्लोज है। ठीक है, फिर जैसे अगर पिस्टन ऊपर जा रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ट्रांसफ़र पोर्ट एग्जॉस्ट पोर्ट क्लोज है और इनलेट पोर्ट ओपन है। ठीक है, तो ये जो पोर्ट ओपन और क्लोज हो रहे हैं वो पिस्टन के मूवमेंट की वजह से हो रहे हैं। चलिए अभी देखते हैं टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन कैसे वर्क करता है। तो लेट से कि ये जो पिस्टन है वो ऊपर की तरफ है, दैट इज एट द टॉप डेड सेंटर। ठीक है, तो जब भी पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे होगा तो आप देख सकते हो कि इनलेट पोर्ट ओपन है, एग्जॉस्ट पोर्ट और ट्रांसफ़र पोर्ट क्लोज है। तो इनलेट पोर्ट ओपन होने के कारण क्या होगा, यहाँ पे अंदर जो प्रेशर है वो जो प्रेशर है वो बाहर के प्रेशर से कम है, इसलिए प्रेशर डिफरेंस के कारण बाहर से एयर और फ्यूल सप्लाई होगा और ये क्रैंकेस के अंदर जमा हो जाएगा। अभी एयर एंड फ्यूल कैसे सप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पे एक कार्बोरेटर होगा, तो कार्बोरेटर एयर और फ्यूल के प्रॉपर रेशियो में मिक्स करके इनलेट पोर्ट के द्वारा क्रैंक केस में सप्लाई करेगा। तो आपके पास अभी क्रैंक केस में क्या है, एयर है और पेट्रोल है। ठीक है, नाउ लेट से पिस्टन के ऊपर यहाँ पे कुछ चार्ज होगा। ये चार्ज कहाँ से आएगा, तो ये जो प्रोसेस है ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑलरेडी एक चार्ज है जो प्रीवियस स्ट्रोक में होगा, तो वो चार्ज जो है दैट इज पेट्रोल और एयर का मिक्सचर है वो इग्नाइट होगा। कहाँ से इग्नाइट होगा, तो ये स्पार्क प्लग है, तो स्पार्क प्लग की वजह से यहाँ पे ऑलरेडी जो चार्ज है दैट इज एयर एंड फ्यूल का वो इग्नाइट होगा। तो इग्निशन के कारण क्या होगा, पिस्टन के ऊपर फोर्स लगेगा। फाइन, सो ये पिस्टन क्या जाएगा, नीचे जाएगा। तो इसमें आपको क्या मिल रहा है, पावर मिल रहा है। ठीक है, तो जैसे अभी पिस्टन नीचे जा रहा है तो यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे ऑलरेडी जो एयर एंड फ्यूल जो इनलेट पोर्ट के द्वारा अंदर आया था वो एयर और पेट्रोल ट्रांसफर पोर्ट के द्वारा ऊपर जाएगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि पिस्टन के ऊपर का शेप कुछ इस तरह से है। ठीक है, तो ये शेप जो है वो जानबूझ के प्रोवाइड किया गया है इस तरह से कि जैसे ट्रांसफर पोर्ट ओपन होगा तो यहाँ पे एयर और फ्यूल का जो मिक्सचर है वो तुरंत ऊपर की तरफ जाएगा। तो ऊपर की तरफ जाने के बाद क्या होगा, यहाँ पे जो गैसेस है, कंबशन गैसेस है जो ऑलरेडी पावर प्रोड्यूस कर चुकी है, नाउ वो कंबशन गैसेस को बाहर जाना है। तो बाहर जाने के लिए जो फोर्स है वो ये फ्रेश चार्ज प्रोवाइड करेगा। तो ये फ्रेश चार्ज यहाँ पे कंबशन गैसेस को फोर्स प्रोवाइड करेगा और वो गैसेस है वो एग्जॉस्ट पोर्ट के द्वारा बाहर जाएगी। ठीक है, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 2 प्रोसेसेस हो रही है पिस्टन के दोनों साइड। ठीक है, यहाँ पे आपका जो चार्ज है वो ट्रांसफ़र हो रहा है ट्रांसफ़र पोर्ट के द्वारा और एग्जॉस्ट गैसेस जो कंबशन गैसेस प्रोड्यूस हो रही है वो कंबशन गैसेस बाहर जाएगी एग्जॉस्ट पोर्ट द्वारा। ठीक है, और जब भी ये प्रोसेस खत्म होगा तो इसमें जो एनर्जी स्टोर हो रही है क्रैंक में, राइट, वो क्रैंक में एनर्जी स्टोर हो रही है वो रिलीज होगी और पिस्टन फिर ऊपर की तरफ जाएगा। ठीक है, बॉटम से टॉप पे। तो जब बॉटम से टॉप पे जाएगा तो क्या हो रहा है, जो यहाँ पे ट्रांसफर पोर्ट से जो चार्ज आया था, आपको पता है यहाँ पे चार्ज आया था, तो वो चार्ज क्या हो रहा है, कंप्रेस हो रहा है। ठीक है, और अभी इनलेट पोर्ट ओपन हो रहा है, तो जैसे इनलेट पोर्ट ओपन होगा तो जो नया फ्रेश चार्ज है वो नया फ्रेश चार्ज अंदर आएगा क्रैंक केस पे। ठीक है, सो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सक्शन प्रोसेस हो रही है। ठीक है, और यहाँ पे जो पुराना गैस चार्ज है जो ट्रांसफर पोर्ट द्वारा गया था, ठीक है, वो कंप्रेस हो रहा है। समझ रहे हो। ठीक है, तो कभी भी टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन जब भी हम पढ़ेंगे तो 2 प्रोसेस एक साथ हो रही है। ठीक है, तो जब भी पिस्टन टॉप से बॉटम में जाएगा तो इसको हम क्या बोलेंगे, अपवर्ड स्ट्रोक। तो अपवर्ड स्ट्रोक में जब पिस्टन टॉप से बॉटम में जा रहा है तो आपका इनलेट पोर्ट अनकवर हो रहा है। ठीक है, सॉरी बॉटम से टॉप पे जा रहा है तो आपका इनलेट पोर्ट अनकवर हो रहा है और यहाँ पे फ्रेश चार्ज क्रैंकेस के अंदर आ रहा है, साथ साथ यहाँ पे जो चार्ज है पिस्टन के ऊपर वो कंप्रेस हो रहा है।
ठीक है। अभी जब डाउनवर्ड स्ट्रोक की बात करें, दैट इज फ्रॉम टॉप टू बॉटम, आपका जो चार्ज यहाँ पे एक्यूमुलेट हो रहा है वो कंप्रेस हो रहा है, ठीक है। ये पिस्टन के नीचे की सरफेस है, उसके कारण यहाँ पे जो क्रैंक केस के नीचे जो चार्ज है वो आपका कंप्रेस हो रहा है, वो ट्रांसफर पोर्ट के द्वारा ऊपर जा रहा है। साथ साथ में क्या हो रहा है, यहाँ पे जो कंबशन गैसेस है वो अपना काम कर चुकी है, पिस्टन को थ्रस्ट दे चुकी है, तो उसको अभी बाहर जाना है, तो वो बाहर कैसे जाएगा, फ्रेश चार्ज की वजह से, ठीक है। सो इस तरह से हमने देखा कि टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन किस तरह से वर्क करता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।